अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोगों को नहीं पता कि मैं जाने लगा हूँ घूमने फिरने, तो इसलिए मैं लेकर आता हूँ शूज़ ब्लैक कलर के, और साथ में लेकर आता हूँ पैंट शर्ट। 2-3 पैंट शर्ट शर्ट लेकर आता हूँ और 1 पैंट, और अब मैं निकल जाता हूँ। वहाँ पहुँचकर आपको करता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ इस कश्ती में बैठते हैं डंकी लगाने के लिए, और उसके बाद हम यहाँ पर आ जाते हैं मदारी। इसे जादूगर का तो जादू ही फेल हो गया। एक तो फेल, अब चलो दूसरा देखते हैं ये क्या कर रहा है। तो ये दूसरा भी फेल हो गया। ये जादूगरी हरामखोर है, तो इसको हम छोड़ते हैं। अब हम दोबारा आकर पैडल चलाने वाली कश्ती पर बैठ जाते हैं, और ये पैडल वाली कश्ती चल ही नहीं रही थी, तो यहाँ पर 2-3 घंटे हम वैसे ही शुगल मेला लगाते रहे, और इसी के बाद हम व्लॉग का दी एंड करते हैं।